जिनको मराठी बोलना नहीं है वो तो मार खाएंगे। ये जो छोटा सा जैसे आपने कहा 4-5 इंसिडेंसेस हैं जिसके वीडियोस वायरल हुए हैं और लोग भयभीत हो गए मन से मारने वाली पार्टी हो गई है। कहीं भी दिखते हैं तो मार देंगे, ऐसा एक डर भय निर्माण हुआ। अभी हम यहाँ पे भी बाइट ले रहे हैं, लोग कह रहे हैं भाई क्या जरूरत है, आप लोग दिखा दोगे और बाद में हमको फटके लगेंगे, हम कुछ बोलेंगे। मैं वापिस आपको बोलता हूँ कि जिनको मराठी बोलना नहीं है वो तो मार खाएंगे। अगर आप 20-20 साल यहाँ रहते हो, पेट भरते हो, करोड़ों की प्रॉपर्टी जमा की है और फिर बोलोगे नहीं नहीं हम मराठी क्यों बोले, क्योंकि आपने जो पैसा कमाया ना, यहाँ पेट भरते हो ना, वहाँ 80% मराठी लोग सामान खरीदने आते हैं। हाँ, तो ये जो पेट आपका भर रहे हैं ना वो हम लोग भर रहे हैं, आप नहीं भर रहे हो। तो इसलिए यहाँ रहना है तो मराठी सीखनी पड़ेगी, बोलनी पड़ेगी, नहीं तो कान के नीचे आवाज़ आएगी।